असम के कार्बाई आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट में SU-30 MKI दुर्घटनाग्रस्त हुई। इस दुर्घटना के क्या कारण थे, अभी इसके ऊपर जांच बाकी है। पर इस दुर्घटना में एक सबसे बड़ी दुखद खबर ये सामने आई कि हमने अपने दोनों ही जाबाज पायलट्स को इस दुर्घटना में खो दिया। हम इन दिव्यांगत आत्माओं को शत शत नमन करते हैं। इनकी सेवाओं के लिए देश हमेशा इनको याद करता रहेगा। पर सरकार को भी जरूरी है कि इस वक्त इसके ऊपर एक गहन जांच की जाए। क्या कारण है कि SU-30 और तेजस जैसे विमानों में लगातार दुर्घटनाएं देखने को मिल रही हैं। आपके क्या विचार हैं, प्लीज हमें जरूर बताइएगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद।